बच्चा पार्क में गेंद खेल रहा होता है। गेंद दूर चली जाती है। बच्चा घबरा कर, अरे मेरी बॉल कहां गई? कुत्ता गेंद को मुंह में लेकर लौटता है। बच्चा, वाह, तुमने मेरी बॉल ला दी। कुत्ता आई आवाज में, मैं तुम्हारा दोस्त बन सकता हूं? बच्चा, हां, अब से हम हर दिन साथ खेलेंगे। दोनों हंसते हैं। सूरज चमकता है। नरेशन। सच्चा दोस्त वही होता है जो मुसीबत में साथ दे। पार्क में बच्चा और कुत्ता खेलते रहते हैं।